अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, तो फिर हम आपके साथ हाजिर हुए हैं एक नई गेम के साथ। अभी तक तो 83,013 15 स्कोर किया। अभी तो हमने 25,000 करना है। ये देखें, इसी पर चलते हैं और चलते चलते ये भी लोकेशन सेलेक्ट कर लेते हैं और चलते हैं। हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। स्पीड बहुत अच्छी थी लेकिन ये सड़ गई है। स्पीड आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती जा रही है और हमारा स्कोर 0 है। स्पीड है 230 और स्कोर है 240। 380 पर अगर हम मर गए और रीस्टार्ट करते हैं इसको। स्पीड आहिस्ता आहिस्ता बढ़ते हुए और हमारी गाड़ी भी अच्छी है, लोकेशन भी अच्छी है और सड़क भी, और गाड़ियाँ आगे पीछे आ रही हैं। हमने तो स्पीड अपनी रखनी है। स्पीड है 238 और स्कोर है 380। 400। हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। इसका नाम है रेसिंग 2। इसको हम प्ले स्टोर से जाकर डाउनलोड भी कर सकते हैं और ये बहुत अच्छी गेम है। बस आपने ध्यान रखना है कि बस कहीं लगे ना। अगर लग गई तो दोबारा स्टार्ट करना पड़ेगा। स्पीड है 238 मेरी, और गाड़ी की, मेरी नहीं। 900 1000 स्कोर होने वाला। 1000 हो गया। ये देखो, 1240 पर हम दोबारा रीस्टार्ट करते हैं और चलते अपनी मंजिल की तरफ बढ़ते हुए चले जाएंगे। स्पीड आहिस्ता आहिस्ता बढ़ती जा रही है और हम अपनी मंजिल की तरफ बढ़ते जा रहे हैं। ब्रेक लगाओ, ब्रेक। स्पीड है इसकी 238 और स्कोर है 340। उम्मीद करता हूँ कि आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी और हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। और स्पीड है 108
80 200 हो गया और 540 को। और हमारी यूट्यूब चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके।